अभी ये पिस्टन ऐसे जाएगा। हाँ ये पिस्टन का ऑयल का रिंग हुआ, पहला वाला, हाँ वो ठीक उधर साइड में कर दिए। ठीक। फिर बीच वाली रिंग है ना, उसको घुमा करके दूसरे एरिया पे ले जाएंगे। ये एरिया में नहीं होना चाहिए। कहाँ होना चाहिए? अभी इसको दूसरे अपोजिट साइड कर दिया, ठीक। और फिर इसको उठा करके ये साइड पे कर दिया। ये डीजल पिन के होल बच गई, वो रिंग खाली एक पंप के तरफ गया, ये भी अलग हो गया, ये भी अलग हो गया। ठीक है।